What is up people, welcome to the first vlog of 2020. आज 1st January, it's 1st January 2020 and we're gonna begin it here. Running away, just trying to escape, and there ain't a thing that's gonna bring us down. So follow this way, 'cause I just can't wait, and you know that I need you now. 10:30 और मुझे एपटेक जाना है. द सेम ओल्ड एपटेक, द सेम ओल्ड क्लासेस, एवरीथिंग इज द सिमिलर. कुछ बदला है तो बहुत डेट बदली है यार. जिंदगी वही है, बाइक वही है, मैं वही हूँ, कपड़े वही हैं. चलो एपटेक चले. I know it's been a while, I know you're thinking the same, but I've been feeling like a moment can't go to. बैक इन अनदर फ्रेम एंड अब मैं कहूँ दिन में हूँ क्योंकि मुझे भूख लग रही है एंड आई नीड टू मेक सम ब्रेकफास्ट फॉर माई सेल्फ. मैं काम रोज़ रोज़ नहीं कर रहा होता तो मतलब पैसे हैरान होने की ज़रूरत नहीं है कि चलो खाना नाश्ता बनाता हूँ. ये भाई आज ही कर रहा हूँ क्योंकि कोई दे नहीं रहा है बना के. एक Can't have it unsaid. Just make it right instead of treating me like I'm dead. Is it too late to? तो आज आपको सिखाएंगे अंडे कैसे बनाए जाते हैं. मतलब जब मेरे जैसे लोग, यानी दिस इज फॉर यू गाइस, द गाइस जो इस चीज़ से ज़्यादा वाकिफ नहीं है, तो आज मैं आपको सिखाता हूँ कि कटिंग कैसे होती है. वेट माजरत, ज़रा आवाज़ को नो कीजिएगा, एग्जॉस्ट फैन चल रहा है उसकी वजह से आवाज़ आ रही है. बाय. क्या कभी सोचा है कि अगर रोल्स शिफ्ट हो जाते, लड़के यहाँ आ जाते एंड द लेडीज हैड टू गो आउट एंड अर्न, क्या होता? पता है मैं बहुत अमीर हूँ कि मैं अपने नाश्ते में इसका यूज़ करने जा रहा हूँ. पता ही क्या है, टमाटर बोलते हैं इसको. ये अपने ऑमलेट में डालूंगा. आई एम वेरी रिच. अब मैं एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालने जा रहा हूँ अपने ऑमलेट में. ये मिर्च का बच्चा. अब मुझे थोड़े से चेंजेस करने पड़ेंगे क्योंकि मुझे टोटल ऑफ 4 एग्स का ऑमलेट बनाना है, 4 अंडों का. लेकिन मैं सिर्फ 2 की जर्दी इस्तेमाल कर सकता हूँ, 2 की नहीं कर सकता. इट्स सम फिटनेस इश्यूज. मैं क्योंकि मैं जिम कर रहा हूँ, मैं डाइट पे भी हूँ पूरा, तो मैं 2 से ज़्यादा जर्दियाँ नहीं खा सकता एक दिन में. अब देखो मैं निकालता कैसे हूँ जर्दी. 2 अंडों को बगैर जर्दी के इसमें ऐड करूँ. वॉच DIY विद RD. कचरा साफ कर दूँ वरना मेरी मम्मा मेरे को मारेंगी. माजरत, मेरी ज़बान थोड़ी सी ख़राब हुई है आज मैं कराची वाला बना हूँ.
क्या इसको खाते हुए भी दिखाना है? नहीं ना? तो तुम लोग नेक्स्ट टाइम में जाओ, जब तक मैं वंस अगेन नाश्ता करता हूँ। दो और भी आस्किंग, आई विल टेल यू दैट मेरे घर में कितनी मेरी इज्जत है कि मतलब मैं कुछ भी बोलूँ फ़ौरन हो जाएगा। दिखाता हूँ, एक मिनट। मैं कह रहा था कि नहीं, इसको आप छोड़ दें, मैं कुछ और कह रहा हूँ। मैंने कहा कि मैं अगर अपने घर में कोई भी चीज़ ऑर्डर कर दूँ वो फ़ौरन पूरी हो जाती है। क्या ये बात सच है? आप इत्तेफाक करती है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यार अम्मी, हाँ। ब्लॉग चल रहा है। तो ब्लॉग से आपकी इज्जत बदल जाएगी। ये इज्जत है मेरी, ये इज्जत है मेरी। मैं नाश्ता कर गया, तुम लोग अगले फ्रेम में जाओ। यहाँ इससे ज़्यादा मैं नहीं दिखा सकता, अब बहुत ज़्यादा जा रहा है। एक मिनट फ्रेम। अब मैं डिफेंस जा रहा हूँ। डिफेंस क्यों जा रहा हूँ? मुझे डिफेंस में थोड़ा सा काम है, द वर्क इज़ अ बिट पर्सनल, लेकिन मैं जा तो रहा हूँ। तो थोड़ा सा वॉक थ्रू देता हूँ और बाइक चला रहा हूँ। मेरा ट्राइपॉड टूट गया है तो मैं बाइक पे मोबाइल को फिट नहीं कर सकता कि मतलब मैं तुम लोगों को रास्ता भी दिखा सकूँ। लेकिन या इनटू द नेक्स्ट फ्रेम एक्सप्लेन करता हूँ वो क्या रहा है। ओके, डिफेंस का चक्कर पूरा हुआ। अब बारी है मेरी सेल्फ ग्रूमिंग की। तो मैं कहाँ हूँ? लो, मैं कल आया मेरे घर। बाल कटवा ये पानी कड़ा है। गाड़ी में कुछ नहीं करवाऊंगा, सिर्फ बालों का काम है। आज हाँ। Okay, I am done with the haircut. This is the outcome. This is everything I did to my hairs. Don't really like shortening this out. Oh, and the beard. यार अब मैंने यही किया, अब हर बार नहीं बोला करो कि ये क्यों किया, ये क्या किया। अच्छा, now I would like to end this vlog here. You can see what I look now. This is gonna be my look for the rest of the vlog for the 2020 vlogs. And this was the beginning, this was the first vlog of 2020. So do share this as much as possible. Help me grow so that I could make you laugh, smile a little more. क्योंकि मेरी उल्टी हरकतें भी तुम लोगों के चेहरे पे एक मुस्कुराहट तो ले आती है ना। अब झूठ नहीं बोलना कि नहीं लाती। तो like this video, give this video a thumbs up and share this video as much as possible, and I will see you guys in the next vlog. मेरे न्यू ईयर रेजोल्यूशंस में एक रेजोल्यूशन ये भी है कि I'm gonna upload a vlog every other day. तो डेली नहीं कर सकता मैं, but I'm gonna do that every other day, and I will try my best to stay to my resolution. And you're gonna see my face every other day. Vlogs आते रहेंगे. And about this short film is coming out very soon. मैं उसका teaser भी अभी launch कर दूंगा, and it will be out by mid of January. थोड़ा सा टाइम लग रहा है इसके edits में. I want to make it special. तो it will be out. Till then, stay happy, keep smiling, stay blessed. Ari signing off. Bye.